तो गाइस फाइनली पहुंच चुके हैं यहाँ। ये गई बस। देखो इसमें हमारी गाड़ी जाएगी। गाइस ये देखो पूरी बस आ रही है इसमें लिटरली पूरी बस है इसमें। कैप्टन कहाँ बैठा है? टॉप ऑफ द फ्लोर। बाइक भी अरे कैप्टन ऊपर। ये गई बस। दो बस। ओ एक और बस है। अभी खा जाएंगे। एक और बस है। एंटर कर चुकी है। ये कार गई, ये कार गई, बाइक भी गई। हम शिप में आ चुके हैं। कितना सुंदर लग रहा है। अभी खा जाएंगे। तो गाइस टाइम आ चुका है। ये एंट्री कर चुकी है। ये अंकल जी लगवा रहे हैं। मुझे लग रहा है इस ट्रेन से हमारा कोई नाता है। हम शिप में आ चुके हैं। कितना सुंदर लग रही है। यहाँ मेरी आवाज नहीं आ रही है। गाइस अभी हम देखो कहाँ पे है भाई। हमारे राइट में पूरा पानी पानी है। ये देखो पूरा रास्ता ही ऐसा इतना प्यारा रास्ता है ना। और अभी हमारे यहाँ से देखो ये पूरा समंदर है ना। हम बिल्कुल कोने में थे, बिल्कुल कोने में। यहाँ पे देखो लंदन है, यहाँ पे बिल्कुल इस वाले कोने में देखो। यहाँ पे लंदन। तो यहाँ हम शायद कल पहुँचेंगे लंदन। कल शाम को पहुँचेंगे लंदन, क्योंकि लंदन काफी दूर है। देखो यहाँ पे लंदन। अभी हम स्कॉटलैंड में है। यहाँ पे इस साइड है लेफ्ट में। हम 4-5 दिनों से फुल घूम रहे हैं। यहाँ पे रुकते हैं। यहाँ पता नहीं क्या है, बहुत सारी गाड़ियाँ रखी हुई है। हम भी रुक जाते हैं। ये तो बहुत मस्त लग रहा है। पाइप लगे हुए हैं। लगान डैम है इसका नाम। 1934 में बना है, बहुत पुराना है। तो ये हाईवे आ चुका है। गाइस ये देखो सामने कितना प्यारा ब्रिज है। इस ब्रिज के ऊपर जाएंगे हम। तो गाइस रुके यहाँ पे। शाम के 6 बजने वाले हैं। आज हम रुकेंगे रात को यहाँ।